भी एक अच्छी कार हो जाएगी। हम उसे अच्छे कलर से पेंट करके और सुंदर बना लेंगे। हाँ चिंकी, फिर हम भी अपनी कार में बैठकर पूरे जंगल में घूमेंगे। चलो फिर राजा, शुभ काम में देरी कैसी, हम अपनी लकड़ी की कार बनाने का सामान ढूंढते हैं। राजा और चिंकी अपनी लकड़ी की कार बनाने के लिए लकड़ियाँ इकट्ठा करना शुरू कर देते हैं। फिर सारा सामान इकट्ठा करके वो दोनों चुपके से अपनी लकड़ी की कार बनाना शुरू कर देते हैं। और ऐसे ही रात दिन काम करके कुछ ही दिनों में वो दोनों लकड़ी की कार बनाने में कामयाब हो जाते हैं। देखियो चिंकी, हमारी लकड़ी की कार कितनी सुंदर लग रही है। हाँ राजा, हमारी कार तो बहुत सुंदर बनी है। अब चलो, रात बहुत हो गई है, जाकर सो जाते हैं। सुबह होते ही हम अपनी कार में पूरे जंगल में घूमेंगे। फिर सुबह हो जाती है और बंटी और चिंकी अपनी कार लेकर पूरे जंगल में घूमने लगते हैं। और तभी उनको वहाँ अमीर कालू कौवा दिखता है, जिसकी गाड़ी खराब हो गई होती है। अरे कालू भैया, क्या